नमस्कार दोस्तों। तो हम लोग आ गए शिलोंग से गुवाहाटी। वहाँ पे हमने किए कामाख्या माता के दर्शन और फिर हम लोग निकल चुके ब्रह्मपुत्र नदी जी के दर्शन करने। रास्ते में हमने देखी किसी की शादी, हम लोगों ने उसे काफ़ी सारी शुभकामनाएं दी और फिर आगे बढ़े। हम लोग पहुँचे नदी के घाट पे, हमने किए ब्रह्मपुत्र जी के दर्शन। फिर हम लोगों ने बांधा बोरिया बिस्तर और फिर पकड़ा ई रिक्शा और निकल गए स्टेशन की ओर। ये स्टेशन अभी अंडर कंस्ट्रक्शन था, इसलिए हम लोगों ने तय किया काफ़ी लंबा सफ़र और फिर जाके पहुँचे प्लेटफॉर्म पे। और थोड़ी देर में आने वाली थी हमारी ट्रेन सरायघाट एक्सप्रेस, तो हम लोग उसमें बैठे और कुछ ही पलों बाद ट्रेन चल पड़ी। रास्ते में हमें दिखा गुवाहाटी शहर का ये अद्भुत नज़ारा। फिर हमने ट्रेन में लिया लीची का आनंद और फिर देखा गाय और भैंसों का झुंड जो मस्त धूप में आनंद ले रही थी। रास्ते में हमने देखे काफ़ी सारे तालाब और ये सुपारी का पेड़ पहली बार। फिर हम लोग अगले दिन पहुँचे हावड़ा। थैंक फॉर वॉचिंग।